अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज जी हम आपके लिए लाए हैं लेमन ग्रास के कहवे की रेसिपी। तो लेट्स स्टार्ट। पैन ले लिया हमने चूल्हे पर, फ्लेम कर देंगे इसका ऑन। तो यहाँ जनाब इस कप से मैंने पानी मेजर किया है और 2 कप पानी जो है मैं इस पैन में ऐड करूंगी। इस पानी को जनाब थोड़ा सा गर्म होने देंगे। 1 आध मिनट के बाद हम इसमें ऐड करेंगे लेमन ग्रास, जो कि हमारे पास ड्राई फॉर्म में है। यहाँ जनाब हम काम कर रहे हैं लो टू मीडियम फ्लेम पर और बना रहे हैं जनाब आज लेमन ग्रास का कहवा, जो कि है बहुत इफेक्टिव। यहाँ जनाब 30 सेकेंड्स के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे लेमन ग्रास, जो कि है 2 टेबल स्पून का। हम सारी जनाब इसमें ऐड कर देंगे और जनाब इसको एक अच्छा सा बॉईल आने देंगे। इस दौरान जनाब आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। वीडियो अच्छी लगे तो जनाब कर दीजिए लाइक। यहाँ जनाब इसमें अच्छा सा एक उबाल आ रहा है। लो टू मीडियम फ्लेम पर 1 से 2 मिनट हमने इसको कुक करना है, ताकि जनाब ये जो हमने लेमन ग्रास इसमें डाला है ड्राई फॉर्म में, तो उसका सारा अर्क जो है वो इस पानी में शामिल हो जाए। तो आज हम बना रहे हैं जनाब लेमन ग्रास का कहवा, जो कि बहुत इफेक्टिव है। आपकी बंद नाक को जनाब ये खोलता है, गले की खराश को दूर करता है और थकावट को भी जनाब ये करता है दूर। इसका जनाब टेस्ट जो है वो बहुत ही ज़बरदस्त होता है। तो जनाब आप भी इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, बहुत ही कोई ज़बरदस्त सा जनाब ये लेमन ग्रास का कहवा जो है यहाँ पे रेडी हो रहा है। आप देख सकते हैं जी, पानी में जनाब ये कलर जो है वो आना स्टार्ट हो चुका हुआ है, बेहतरीन। आज में सब खुशबू भी बहुत ज़बरदस्त सी आ रही है। यहाँ पे जो है 2 मिनट हो चुके हैं और साथ साथ जनाब हमने हल्का हल्का इसको फेंटा भी लगाया है इस तरह से। तो जनाब आप यहाँ देख सकते हैं कि लेमन ग्रास जो हमने ड्राई फॉर्म में डाला था ये अच्छा सा इसमें फूल चुका हुआ है। ये आप जी चेक करें और कलर भी इसका बेहतरीन सा जनाब आ चुका हुआ है। जबरदस्त। हमारे पास है यहाँ पे सब्ज इलायचियाँ, जिनके मुंह हमने खोल लिए हैं। 3 सब्ज इलायचियाँ हैं, आप 2 भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे 3 सब्ज इलायचियाँ जो हैं वो ऐड करूँगी इस कहवे में। फ्रेश पुदीना है मेरे पास और मैं इसके 2 से 3 पत्ते जो है वो इसमें ऐड करूँगी। 3 से 4 पत्ते जो हैं आप इसमें ऐड करें। इसकी जनाब बहुत ज़बरदस्त आउट क्लास सी खुशबू आ रही है। तो जनाब एक जोश देकर हम यहाँ पर फ्लेम को कर देंगे टर्न ऑफ और इसको कवर करके दम लगाएंगे। 30 सेकंड से लेकर 1 मिनट तक आपने इसको दम देना है, ताकि जो हमने इलायची और जो पुदीना फ्रेश डाला है उसकी भी खुशबू और इसका फ्लेवर इस कहवे में आ जाए। बेहतरीन सा जनाब ये कहवा जो है वो हो जाता है रेडी। आप भी जनाब हमारी इस रेसिपी को जरूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ जनाब हम इस कहवे को अपने सर्विंग कप में शिफ्ट कर रहे हैं। या आप देख सकते हैं जी, जबरदस्त आउट क्लास हमारा लेमन ग्रास का कहवा जो है वो रेडी हो चुका हुआ है। यहाँ जनाब मैं शहद यूज कर रही हूँ 1 टीस्पून का, आप चाहें तो शुगर भी यूज कर सकते हैं। यहाँ मैं जनाब इस शहद को इसमें ऐड करूंगी और फ्लेवर जनाब इससे और भी जबरदस्त आने वाला है। यहाँ जनाब हमने यहाँ पे लिया हुआ लेमन, इसके भी जनाब 2 से 3 कतरे जो है ड्रॉप्स हम इसमें ऐड करेंगे और जनाब इसका फ्लेवर और भी जबरदस्त आउट क्लास आने वाला है। आप भी जनाब हमारी इस रेसिपी को जरूर ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक हमें जरूर दीजिएगा। होप सो आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो जनाब वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। हेल्दी खाइए, खुश रहिए, दुआ में रखिएगा याद। मिलते हैं जनाब नेक्स्ट रेसिपी के साथ। टिल देन अल्लाह हाफिज।